सो ये है नॉन रोस्टेड नकुमट रोल। 2 महीने पहले मुझसे रिक्वेस्ट की थी और नाम भी भूल गई मैं उनका, किन्होंने की थी। बट देखो आज मैं बता रही हूँ, आपकी रिक्वेस्ट मुझे याद थी। बहुत गलत टाइम पे बैठी मैं। आराम होता है, फिर मिलती हूँ। दूंगी रिव्यू दूंगी, टेंशन मत लो, रिव्यू दूंगी अभी।
रिव्यू दूँ। ये जो मैंने इतना जो नकुमट था मेरे पास, जो पाउडर रखा था, मैंने जो इसमें डाला है ना, बिल्कुल वेस्ट। ना टेस्ट अच्छा हुआ, पता नहीं क्या था, टेस्ट नकुमट का बिल्कुल ही बदल गया। मतलब ऐसा टेस्ट हो गया अजीब सा, नमकीन नमकीन सा खुद ही से, और बिल्कुल भी अर्थीनेस नहीं रही। और क्रंच साउंड तो आपने देख लिया, नहीं था। ये रिक्वेस्टेड वीडियो थी, जो कि बहुत 2 महीने पहले उन्होंने रिक्वेस्ट की थी और कई बार की थी, जो कि मैं कर नहीं पाई, मैंने अभी की। बट मज़ा नहीं आया सच में। सॉरी, साउंड वाकई में नहीं था इसमें बिल्कुल भी। बट ठीक है, जो भी है सो है, तो वीडियो बन गई। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। बाय बाय।